नमस्ते दोस्तों, क्या आप लोग जानते हैं कि द ओल्ड मिल और मिकी माउस जैसे फेमस डिज्नी कार्टून सीरियल्स पे जो साउंड इफेक्ट्स होते थे वो कैसे बने जाते थे? अगर नहीं तो चलो आज हम आपको दिखा ही देते हैं। ऐसे और इंटरेस्टिंग फैक्ट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलता हूँ आपको एक नए वीडियो पे नए फैक्ट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।